हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त आपके अपने YouTube मैकेनिक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हमारे पास ये सौरस 744 आया हुआ है, तो आज हम इसमें एक नए टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम है कि जैसे हम नॉर्मल ट्रैक्टर को स्टार्ट रखते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर जब हम इसको रेस देते हैं तो इसमें अंदर इंजन में आवाज़ आती है बहुत ज़्यादा। दोस्तों, इसमें वजह बहुत छोटी है और वो जो आवाज़ है वो बहुत बुरी है आवाज़ है। और जो हमारे कस्टमर है उन्होंने बोला कि ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। दोस्तों, आज हम इसी विषय में बात करेंगे कि इसमें आखिर क्या वजह है, और मैं तो श्योर हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, फिर भी मैं आपको इसको स्टेप बाय स्टेप खोल कर दिखाऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम निकलती है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। उससे हम जो भी नई वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगी। तो एक बार मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, इसकी स्टार्टिंग भी नॉर्मल है, आप देख सकते हैं नॉर्मल तरीके से स्टार्ट हो रहा है। और अभी इसका नॉर्मल साउंड है, अभी इसमें कुछ भी आवाज़ नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है अभी। अब जैसे मैं इसकी रेस बढ़ाता हूँ तो शायद आपको आवाज़ सुनाई दे जाएगी। तो इसका अभी नॉर्मल साउंड है, पर जैसे मैं रेस देता हूँ तो अभी इंजन में आवाज़ सुनाई देगी आपको। एक अलग आवाज़ आ रही है इसमें। तो दोस्तों, इसका जो नॉर्मल साउंड है वो बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर जैसे मैं इसको रेस देता हूँ तो इसमें कट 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 आवाज़ आती है इंजन में से। तो हम इसके सबसे पहले हेड खोलेंगे, हेड खोल के देखेंगे और मैं आपको बताऊंगा। इसमें प्रॉब्लम बहुत छोटी है, पर इसको हमें खोलना ज़्यादा पड़ेगा। तो हम इसके शो बोनेट वगैरह और इसके हेड उतार लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि इसमें और क्या हमें खोलना है। तो दोस्तों, हमने इसके दोनों साइड के पैनल खोल लिए हैं और इसका टॉप बोनेट भी खोल लिया है, और हमने इसका ये एयर क्लीनर भी निकाल लिया है। अब हम इसके जो हेड के कनेक्शन है उनको खोल के और आपको दिखाते हैं। एक हमने इसका चेम्बर ऑयल भी निकाल लिया है, हमें इसका चेम्बर भी खोलना पड़ेगा। तो जल्दी से हम इसके हेड खोल लेते हैं। और दोस्तों, इसमें इतनी ज़्यादा आवाज़ थी कि जैसे हम इसको रेस दे देते तो हमारे जो इंजन है उसका साउंड बिल्कुल हमें सुनाई नहीं देता था, और वो आवाज़ सुनाई देती थी। इतना ज़्यादा साउंड बना रहा था वो। तो हम इसको खोल के दिखाएंगे कि इसमें मेन वजह क्या निकलती है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, जब भी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, हमने इसके ये हेड उतार लिए हैं, और हेड उतारने के बाद हम आपको दिखाएंगे। एक बार मैं लाइट ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका जो 2 नंबर पिस्टन है, ये जो हमारे वाल है इस जगह इसका कार्बन जमा हुआ है, और ये जो बाकी का हिस्सा है इस पर बिल्कुल भी कार्बन नहीं है। बाकी ये हमारा पिस्टन है, इस पर कार्बन है। और एक और ये हमारा जो पिस्टन है 3 नंबर, इस पर भी कार्बन है। तो हमारे 2 नंबर है, इसमें प्रॉब्लम निकलेगी। और वो क्या प्रॉब्लम निकलेगी, अभी हम इसका पिस्टन बाहर निकाल के आपको दिखा देंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसकी क्या मेन वजह है। उसकी वजह से जो हमारा साउंड सही नहीं निकल रहा था और रेस देने में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो आप देख सकते हैं इसका जो ये पिस्टन है 3 नंबर, इस पे पूरे पे कार्बन जमा हुआ है, और 1 नंबर पिस्टन पे भी कार्बन जमा हुआ है। बाकी जो हमारा ये 2 नंबर पिस्टन है इस पर कार्बन नहीं है, इस पर कार्बन सिर्फ जो हमारे वाल रहते हैं उसी जगह है। तो ये जो हमारा पिस्टन है ये डायरेक्ट हेड के टच हो रहा है। मैं आपको हेड की भी कंडीशन दिखाता हूँ। ये इसका हेड है, और ये इसके तीनों हेड हमने एक साथ खोले हैं। आप देख सकते हैं इसमें यहाँ कार्बन जमा हुआ है, और इस पर भी कार्बन जमा हुआ है इस जगह। बाकी जो हमारा 2 नंबर हेड है इस पर बिल्कुल भी कार्बन नहीं है, और ये इस पर यहाँ निशान भी आ रहे हैं पिस्टन के टच होने के। तो हम इसको जल्दी से इसका 2 नंबर हेड खोल के आपकी इसकी जो मेन वजह है वो दिखाते हैं कि इसकी मेन वजह क्या है। हाँ, तो दोस्तों, हमने इसके ये तीनों पिस्टन बाहर निकाल लिए हैं, और इसकी जो कनेक्टिंग है इनको भी बाहर ले लिया है। और जिसका हमें डाउट था वो प्रॉब्लम तो इसमें निकली नहीं। हमें इसमें डाउट था कि इसके जो 2 नंबर का कनेक्टिंग का ये जो बुच है
ये ढीला हो सकता है, इसकी वजह से आवाज़ आती है। स्वराज में ज़्यादातर यही निकलता है। तो ये तो इसमें प्रॉब्लम निकली नहीं है। तो अब हम इसमें इसकी प्रॉब्लम पकड़ना है कि इसकी प्रॉब्लम क्या निकलती है। आप देख सकते हैं ये 2 नंबर पिस्टन है, जो वाल के यहाँ कार्बन जमा हुआ है। बाकी दोनों पिस्टन पे कार्बन है, इस पे भी कार्बन है और इस पे भी कार्बन है, और सिर्फ एक पिस्टन में हमारे दिक्कत है। तो वो मिस्टेक हम पकड़ेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम निकलती है। और दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इसमें सीमें पतली डली हुई है, तो मैंने सीमें भी नाप ली है। ये तीनों सीमें 1 mm की डली हुई है, तीनों में एक जैसी सीमें डली हुई है। और तो अगर इसमें सीमों की दिक्कत होती तो हमारे जो तीनों पिस्टन हैं उनमें दिक्कत रहती है, पर दिक्कत मेरे ऐसी एक ही पिस्टन में आ रही है। तो वो मैं आपको कंप्लीट कर बताऊंगा कि इसमें किस वजह से क्या प्रॉब्लम हो रही थी। तो अभी हमें इसकी प्रॉब्लम की जानकारी तो है हमें, पर हम इसका एक पार्ट 2 बनाएंगे। ये इसका पार्ट 1 है, ये इसका पार्ट 1 है। अगर आपको इसकी प्रॉब्लम देखना है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, तो इसमें आखिर क्या प्रॉब्लम निकलती है। वैसे इसको दोस्तों इसको ठीक तो होना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम मेरे भी पहली बार ही है। ये जो प्रॉब्लम है पहली बार ये प्रॉब्लम है ये मेरे। तो मैं इसमें देखूंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम आती है। दूसरी बात, जो इसका ट्रैक्टर ओनर है वो भी नया है, क्योंकि उसने ट्रैक्टर ख़रीदा है। तो हम उससे ये भी जानकारी नहीं ले सकते कि भाई इसमें क्या क्या काम कराया है, कौन कौन सी चीज़ आपने नहीं डलाई थी, कौन कौन सी चीज़ क्या है। बाकी इसमें सारे पिस्टन इतने वो नहीं है डैमेज, तो इसके लाइनर पिस्टन सारे वही लगाऊंगा मैं, और इसकी हम प्रॉब्लम पकड़ेंगे। पहले तो इसमें प्रॉब्लम क्या निकलती है। दोस्तों ये इसकी स्लीव है, और ये इसकी स्लीव भी कुछ कटी हुई नहीं है, बिल्कुल भी सही साट है। तो अभी हम इसकी साफ़ सफाई कर लेते हैं, फिर आपको पार्ट 2 में दिखाएंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। वैसे हमने इसकी प्रॉब्लम कंफर्म कर ली है, इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसमें बहुत छोटी सी प्रॉब्लम है, और मैं आपको वो दिखा भी दूंगा कि आखिरी में इसमें प्रॉब्लम क्या निकलती है। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। उससे हम जो भी नई वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगी। दोस्तों आपको डाउट नहीं हो इसलिए मैं इसकी आपको सीमें नाप के दिखा देता हूँ। जो इसमें सीमें हैं सब एक जैसी है। 1 मिनट में आपको कंफर्म करके दिखा देता हूँ। ये तो आप देख सकते हैं, ये 1 मिनट, ये 93 पॉइंट बता रही है। तो ये 1 mm ही है। इस तरीके से हमें सीमें नाप लेना है। दूसरी भी सिम में आपको डाल के दिखा देता हूँ। ये इसकी सिम है, इसको भी हम नाप लेते हैं तो शायद आपको दिख जाएगा। ये भी मेरी जो सिम है उतनी बता रही है, करीबन बराबर ही आता है। इसमें 2-5 पॉइंट का फ़र्क चलता है। तो ये इसकी सिम है। .95 बता रही है। तीनों सिमों को इसी तरीके से हमें नाप लेना है। तो करीबन जो ये नाप है बिल्कुल तीनों सिमों का सेम ही है। तो आप देख सकते हैं ये इसका जो नाप है करीबन तीनों सिमों का नाप सेम ही है।